أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پروگرام اسلام اور سائنس میں خوش آمدید. جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ پروردگار عالم نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم کہ ہم نے اسلام کو بطور دین تمہارے لیے پسند فرمایا, یعنی اسلام خدا کا پسندیدہ دین ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اسلام نے اپنی کسی بھی مرحلے میں ایکسٹریمزم کو پروموٹ نہیں کیا, ہمیشہ اپنے ماننے والوں کو میانہ روی اختیار کرنے کی ہدایت دی. اور اسلامی تعلیمات نے انسان کے ذہن کو ہمیشہ شعور اور فکر کی طرف راغب کیا اور جدید علوم کی ترغیب کا درس دیا. ناظرین, آج اس پروگرام میں اس موضوع پر, اس پہلو پر بات کرنے کے لیے جو ہمارے ساتھ مہمان موجود ہیں وہ کوئی عالم دین نہیں بلکہ وہ جدید علوم کے عالم ہیں. جی, ان کا نام ہے ڈاکٹر ہاشم رضا, جو ایک بائی پروفیشن ایک سول انجینئر ہیں اور ان کا پی ایچ ڈی ہے مٹیریلز میں, اور اس وقت وہ یونیورسٹی آف کیلیفورنیا کے ریسرچ سینٹر میں ریسرچ اسکالر ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, خوش آمدید. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, شکریہ. مجھے امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے. الحمدللہ. ڈاکٹر صاحب, میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گی کہ اسلامی تعلیمات کی روشنی میں ہمیں اسلام اور قرآن کس طرح درس دیتا ہے جدید علوم کی ترغیب کرنے میں, جدید علوم کو حاصل کرنے میں. جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم آپ کو بھی اور تمام ناظرین کو. بہت شکریہ سب سے پہلے کہ آپ نے مدعو کیا اس پروگرام میں اس حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے. بڑا اچھا موضوع ہے. سب سے پہلے تو میں دعاگو ہوں آپ سب کے لیے, اور امید کرتا ہوں اور پیغام بھی سب کو دیتا ہوں جو سن رہے ہیں وہ بھی, آپ بھی, کہ احتیاط کریں. اس پینڈیمک میں یہ بڑے عجیب و غریب معاملہ ہے. اللہ ہم سب کو اسے محفوظ رکھے, اور جو لوگ اس کا شکار ہو چکے ہیں ان کو صحت کاملہ دے, اور جو اس کا کیور کرنے میں مصروف ہیں ان کو کامیاب کریں تاکہ اس مصیبت سے جلد از جلد ہماری جان چھٹے. دوسری بات یہ کہ آپ نے جس موضوع پر گفتگو آغاز کیا ہے وہ ہے اسلام کا جدید علوم سے تعلق. کیونکہ میں بائی پروفیشن ایک سائنٹسٹ ہوں اور ریسرچ کرتا ہوں مٹیریل سائنسز میں, تو ظاہر سی بات ہے میں کوئی اسلامی نقطہ نظر آپ کے سامنے پیش نہیں کروں گا, میں سائنسی نقطہ نظر آپ کے سامنے پیش کروں گا. دیکھیں, البرٹ آئنسٹائن نے ایک مرتبہ کہا تھا کہ سائنس وداؤٹ ریلیجن از لیم اینڈ ریلیجن وداؤٹ سائنس از بلائنڈ. تو بات یہ ہے کہ چل جائے کہ لوگ اس کو ڈفرینٹ کانٹیکسٹ میں پیش کرتے ہیں. میں یہ نہیں کہنا چاہ رہا کہ وہ مذہبیات کا بہت بڑا کوئی عالم تھا یا وہ بڑا جاننے والا یا ماننے والا تھا, لیکن میں ایک بات کہہ رہا ہوں کہ ہم انسان کوشش ہمیشہ سے یہی کرتے آئے کہ اپنے اوریجن کو جانے اور اپنی وجہ تخلیق کو جانے, کہ ہم یہ اتنی بڑی کائنات, اتنا بڑا سب کچھ جو ہمارے سامنے, ہماری آنکھوں کے سامنے اب آتا ہے, اور خصوصاً جب سے سائنس نے ترقی کی اور ہم خلا کی گہرائیوں میں دیکھنے کے قابل ہوئے ہیں, تو ہمیں احساس ہوتا ہے کہ ہم کتنے ٹائنی ہیں, کتنے چھوٹے سے ہیں, اور اس اتنی بڑی یونیورس میں اتنی ٹائنی سی زمین کے لیے تو یہ سب کچھ خلق ہوا ہے. تو یہ بات ابھی مائنڈ باگلنگ ہے میرے لیے تو, کم سے کم, کہ کیسے مذہب اور دین ہمیں, جب اللہ کی ہم باتیں قرآن مجید میں پڑھتے تھے کہ اللہ کہتا ہے خلق السماوات والارض, اس نے آسمان, ناٹ ون سنگل, سماوات یعنی پلورل ہے, اسکائز, تو ہم حیران ہوتے تھے کہ یہ اسکائز ہمیں تو ایک ہی نظر آتا ہے, لیکن اب دیکھیں ہم بہت ساری کہکشائیں, بہت ساری نیبولاز کو ہم دیکھ رہے ہیں. تو کہنے سے میری مراد یہ ہے کہ ہمیشہ سے انسان کی کوشش رہی ہے کہ وہ اپنا جان سکے, کیا وہ اکیلا ہے, آر وی الون, یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. امریکہ میں تو آپ کو یہ سوال بہت ملے گا, آر وی الون. تو آر وی الون کا مطلب یہ ہے کہ کیا ہم کائنات میں اکیلے ہیں یا کوئی ہے اور بھی.
और why were we created, how were we created, ये सारी कायनात। तो साइंस ने इसके जवाब देने की कोशिश की, मजहब ने भी इसके जवाब देने की कोशिश की। लेकिन ना मजहब जो होता है, मैं जब मजहब कहता हूं मेरी मुराद दीन है, यानी कोई खास फैक्शन की मैं बात नहीं कर रहा, ओवरऑल जनरल दुनिया के हर दीन ने कोशिश की है इसका जवाब देने की, इस मुद्दा को हल करने की कि इंसान क्या है, क्यों आया है, किस लिए आया है, ये सारी कायनात क्यों खल्क की गई है, इस पर गुफ्तगू करने की कोशिश की है और अपने तौर पर एक थ्योरी पेश की। हम साइंटिस्ट जो होते हैं ना बड़े चालाक होते हैं, टू बी ऑनेस्ट, हम अपना फायदा देखते हैं, फायदा इन अ सेंस देखते हैं, मैं बड़ी जिम्मेदारी से ये बात कर रहा हूं। कोई भी शख्स हो जो कि एकेडेमिया में हो, जो कि रिसर्च से रिलेटेड हो, आप उससे ये सवाल करके देखें, उसका जो सबसे बड़ा मुद्दा और सबसे बड़ा प्रॉब्लम है ना, वो है रिसर्च फंडिंग, कि उसको रिसर्च फंडिंग मिले। और बहुत कम आपको ऐसे मिलेंगे जो फंडिंग से बुलंद ऊपर जाकर कुछ और बातें सोचते होंगे। तो हमारा प्रॉब्लम यह है कि हम अगर ये मान लें कि अल्लाह इसका खालिक है, साइंटिस्ट, जब मैं हम कह रहा हूं तो मेरी मुराद मैं नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो अल्लाह भी यकीन रखता हूं, लेकिन मैं एक बात कर रहा हूं, साइंटिफिक फ्रिटर्निटी जो है हमारी, वो अगर मान ले कि खुदा है, तो सबसे बड़ा लॉजिकल सवाल ये पैदा हो जाएगा फौरन, इंस्टेंटली, कि व्हाई डिड ही क्रिएट, व्हाई डिड ही क्रिएट अस। ये जो है ना, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पैदा हो जाएगा, ये सवाल का जवाब देना पड़ेगा, क्योंकि कोई भी चीज बिला वजह नहीं होती। अभी तो देखें, साइंस ने आपको एक बहुत खूबसूरत, जैसे कहना चाहिए, एक पर्सपेक्टिव पेश किया, खूबसूरत इन अ सेंस कि उसमें अपने आप को बचा लिया है। कैसे? कहा है कि सब कुछ खुद ही हो गया। अब खुद ही हो गया तो कोई सवाल ये नहीं करेगा कि भाई क्यों हो गया, वो कहेंगे पता नहीं, हमें तो नहीं पता, खुद ही हो गया। लेकिन अगर एक लम्हे के लिए ये माना जाए कि ये खुद नहीं हुआ, किसी ने किया है, तो फौरन लॉजिकल सवाल होगा क्यों किया है, और क्यों से फिर खुदा की डिस्कशन शुरू हो जाएगी, और एक इस तरफ हम निकल जाएंगे कि हमें शायद इताअत के मौजू की तरफ आना। तो इसलिए जहां साइंस, आज जदीद साइंस जा रही है, वो मजहब के, मजहबियात के, दीनियात के खिलाफ इस वजह से भी है कि अगर वो इसको माने तो फिर बहुत सारी बातों को उसको मानना पड़ेगा आगे जाकर, जो वो फोर्सी कर सकते हैं, इसलिए वो बुनियादी तौर पर ही इसका इनकार कर देते हैं, और वो कहते हैं कि नहीं, ये सब कुछ खुद ही हो रहा है, हमें पता नहीं किसने, कौन क्रिएटर है, कौन नहीं, और इस किस्म की बहसों में उलझा देते हैं। मेरे ख्याल में, जाती ख्याल में, जो आपने सवाल किया है, ये उसका थोड़ा सा मैंने बैकग्राउंड दिया, तो अब इसका जवाब यह है कि ये जुल्म है कि हम कुरान मजीद और मजहबी तालीमात को साइंस से लिंक करने की कोशिश करें, जुल्म है। वजह यह है कि वो साइंस के लिए नहीं आए थे, वो हमें इंसान बनाने आए थे, वो हमें अखलाकियात सिखाने आए थे, वो हमें एक दुनियावी जिंदगी से दूसरी जिंदगी में कामयाबी के साथ ट्रांसफर होने का तरीका सिखाने आए थे। उसके लिए आपको साइंस, तबीयत, कीमिया, केमिस्ट्री, फिजिक्स की जरूरत नहीं है। यू डू नॉट नीड दैट। व्हाट यू नीड इज कि अखलाकियात कैसे होने चाहिए, इबादात कैसे करनी है, मामलात कैसे करने हैं। हाँ, ये बात दुरुस्त है कि जब गुफ्तगू कुरान मजीद ने मुख्तलिफ मौजूआत पर और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तलिफ मौजूआत पर, आइम्मा अलैहिस्सलाम ने मुख्तलिफ मौजूआत पर किए, तो क्या क्या कहीं यहां ऐसी ट्रेसेस मिलती हैं जो आज की जदीद साइंस से किसी तरह कनेक्ट हो रही हो, या वेरीफाई या विंडिकेट हो रही हो, या कॉन्ट्रडिक्ट कर रही हैं? ये बात दुरुस्त है, ये हम कर सकते हैं कि अगर साइंस ने कहीं किसी मौजू पर गुफ्तगू की है जो आज की जदीद साइंस का भी मौजू है, मसलन एस्ट्रोफिजिक्स, मसलन कुरान ने साइंस सिखाने के लिए गुफ्तगू नहीं की थी। ये बड़ा जुल्म है कि हम कुरान से साइंस पढ़ना शुरू कर दें, ये दुरुस्त नहीं है बात। कुरान ने मजहबियात ही के हवाले से, इंसान के हवाले से गुफ्तगू की, उसमें मुख्तलिफ मौजूआत जरूर आए हैं। उन मुख्तलिफ मौजूआत में जो कुछ डिटेल्स कुरान ने हमें बयान फरमाई है, जैसे एम्ब्रियोलॉजी की डिटेल्स हमें दी, जैसे कॉस्मोलॉजी की बात की है, जैसे एस्ट्रोफिजिक्स की बातें हैं,
जैसे वाटर साइकिल है लोग कहते हैं, जैसे ये जो जियोलॉजी के ऊपर गुफ्तगु है, पहाड़ों पर गुफ्तगु है, हवाओं पर गुफ्तगु है, जो इस तरह की गुफ्तगु है जदीद साइंस से, क्या वो बात लिंक करती, कॉन्ट्रडिक्ट करती है या रिलेट करती है? यानी क्या जदीद साइंस उसको विंडिकेट करती है, एक्सेप्ट करती है, अप्रूव करती है या नहीं करती, या उसे कॉन्ट्रडिक्ट करती है? ये हम देख सकते हैं, दैट इज द ओनली थिंग वी कैन डू, यही हमें देखना चाहिए। लेकिन जो ये लोग सोचना शुरू करते हैं ना कि नहीं जनाब कुरान मजीद से हमें साइंस मिल जाएगी, कुरान मजीद नबी की हदीस से हमें साइंस मिल जाएगी, तो साइंस के लिए वो आए नहीं थे, वो आपको इंसान बनाने आए थे। इंसान आप बन जाए, साइंस तो मौजूद है, चलती रहेगी, कभी अपना आप प्रूव करेगी, कभी डिसप्रूव करेगी। हम साइंटिस्ट यू टर्न भी ले लेते हैं, एक चीज कहते जाते हैं, कहते जाते हैं, कहते जाते हैं, फिर पता लगता है नहीं गलत थी, वापस आ जाते हैं, फिर कहते जाते हैं। तो ये तो साइंस के ऊपर आप डिपेंड करें, मजहब बिल्कुल डिफरेंट चीज है, वो एक ऐसा कुलिया है, हयात है, जिसमें इंसान कामयाबी और कामरानी का सफर तय करता है दूसरी जिंदगी के लिए और इस जिंदगी में इज्जत के लिए। बाकी साइंस तो है वो तो आपके हाजिर मौजूदात के मुतालिक गुफ्तगू करती है, उस पर सवाल जवाब आप कर सकते हैं, देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। कुरान को साइंस के लिए पढ़ना जुल्म है, मेरे जाते बेशक ये एक बहुत ही मुख्तलिफ नुक्ता नजर है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है वो इस डायमेंशन में नहीं सोच पाते। और जो जी बिल्कुल, जो आपका इल्म है, जो फहम है, जो फरासत है, बेशक आप ही हमें इस तरफ जो है वो रागिब कर सकते हैं, गाइड कर सकते हैं कि हमें किस तरह से पुरानी तालिमात से एक्सट्रैक्शन लेनी है और उसे इम्प्लीमेंट। आपकी बात काट रहा हूँ, आपकी बात दुरुस्त है। इधर मैं इसकी एक और एग्जांपल देता हूँ आपको, बड़ी इंटरेस्टिंग एग्जांपल है, आजकल के बच्चों के लिए बड़ी अच्छी एग्जांपल। हम आजकल मार्वल सीरीज की बहुत सारी मूवीज देखते हैं, स्पाइडर मैन और आयरन मैन और ये और वो, से सुपर हीरोज। अच्छा, इसमें खास कॉन्सेप्ट आप देखें, टेलीपोर्ट का कॉन्सेप्ट, एक चीज यहां है और जूम और वहां पहुंच गई, ऐसे ही है। अब कोई शख्स कुरान पढ़ना शुरू करे और आसिफ बरकिया के वाकयात उठाए और कहते देखे वो हजरत सुलेमान का वो जी तख्त जो था ना, वो एक सेकंड में इधर आ गया था, यार ये तो टेलीपोर्ट है। तो बस अब कुरान ने तो टेलीपोर्ट 1400 साल पहले बता दिया था, ये साइंस को अब समझ में आई। अभी वैसे साइंस को समझ नहीं आई टेलीपोर्ट, अभी तो कॉन्सेप्ट है, जैसे कुरान ने कॉन्सेप्ट दिया वहां तो एक, हम तो उस पर आमन्ना सदकना है ना कुरान से। तो हम यानी देखिए कुरान के मुतालिक एक बात मान लीजिए, कुरान जो है, मैं एक आलिम दीन नहीं हूं, मैं एक साइंस का तालिब इल्म हूं, बल्कि आलिम नहीं हूं, तालिब इल्म हूं। लेकिन मैं ये बात जानता हूं, आप किसी आलिम दीन से पूछ के देखिए, कुरान कती उस सनद है, यानी एब्सोल्यूट अथॉरिटी है, हमें ये यकीन है कि ये अल्लाह का कलाम है, इसमें कोई दो, कोई नुक्ता, कोई हरका इवन इजाफी नहीं है, ये हमें यकीन है। तो कुरान कती उस सनद है, लेकिन इसमें प्रॉब्लम है कि लोग इसकी जिन्नी उद्दलाला है, यानी लोग इंटरप्रेट इसको अपनी मर्जी से कर देते हैं। आप एक ही मजहब के अंदर, एक ही फिरके के अंदर की दो तफसीर को देखिए तो आपको उसमें फर्क नजर आ जाएगा। तो वो फहम और फरासत पर है। अच्छा, फिर जमाना भी उसमें बहुत रोल प्ले करता है। आज से 1200 साल पहले जिन्होंने कुरान की तफसीरें की वो, और आज 1400 साल बाद जो लोग तफसीर कर रहे हैं वो, तफसीर नमूना को उठाइए वो, और शायद आज से 500 साल पहले की कोई तफसीर उठाइए, जैसे मजमुल बयान वगैरह तबरिसी साहब की उठाइए, खान उठाइए, इन लोगों को, तो वो डिफरेंस आपको नजर आ जाएगा कि जदीद उलूम जैसे जैसे आगे बढ़ते जा रहे हैं, कुरान की बहुत सारी आयात अपने आप को खोलती चली जा रही है और हमें पता लगता जा रहा है कि ये जो कुरान मजीद ने कहा था कि ये दो जमीन सलीन वाटर्स आपस में नहीं मिलते, आज हम देख रहे हैं कि वाकई ये तो आपस में नहीं मिलते और हमें वो बैरियर्स नजर आने लगे हैं। और फिर हम उनकी जो कुरान मजीद कहता है ये टेंट पेग्स हैं, ये माउंटेन्स, आज से 500 साल पहले तो नहीं पता था किसी को, लेकिन आज की जियोलॉजी हमें ये बताती है कि वाकई दे आर होल्डिंग द क्रिएटर ऑफ द अर्थ। तो इस तरह बहुत सारे मौजूद खुलते चले जाएंगे। लेकिन कमिंग बैक टू माई पॉइंट,
अगर किसी ने आसिफ बिन बरखिया का वाकया इसलिए पढ़ा कि जी इससे मैं टेलीपोर्ट करूंगा तो या टेलीपोर्ट जो आज हो रहा है या कल को हो फॉर इंस्टेंस, और कोई कहे नहीं जनाब देखिए कुरान ने तो 1400 साल पहले टेलीपोर्ट बता दिया, इसलिए नहीं मैं समझता इसको पढ़ना चाहिए। कुरान मजीद के मामला डिफरेंट हैं। कुरान मजीद ये बता रहा है उससे कि अल्लाह जब किसी को इल्म देता है तो वो ऐसे काम कर लेता है जो शायद हमारे जहन या हमारे सोच और अक्ल से मावरा है। हमें बज़ाहिर खारिक आदत उसके लिए एक लफ्ज इस्तेमाल करते हैं कि हमारे बज़ाहिर हमने कभी देखे नहीं होते लेकिन वो हो जाते हैं जो खुदा इल्म देता है। तो ये बात है, लेकिन हाँ जिन लोगों ने मेहनतें की उनकी मेहनतों को जाया नहीं किया जा सकता। ये बड़ा जुल्म होगा कि हम न्यूटन से उसका क्रेडिट ले लें, हम किसी और साइंटिस्ट से उसका क्रेडिट ले लें कि जनाब, अक्सर मैं ये जुल्म देखता हूँ हमारे कुछ मौलवी हजरात ये जुल्म करते हैं कि जहाँ साइंटिस्ट ने कोई बात नहीं दरियाफ्त की और उन्होंने कह दिया अरे जनाब 1400 साल पहले, अरे भाई 1400 साल पहले कह दिया था तो आपने क्यों नहीं कर लिया। तो किसी ने बेचारे ने मेहनत की, उसने जुस्तजू की, उसने जिंदगी लगाई और जाकर एक चीज पैदा की, उसने कुरान पढ़ के नहीं पैदा की, उसने कोशिश से पैदा की। और कुरान ने यही कहा है वलैसा लिल इंसान इल्ला मा सआ, इंसान के लिए उससे ज्यादा नहीं है जिससे उसने कोशिश की। तो जितनी कोशिश वो करेगा, जितनी मेहनत करेगा उसे मिल जाएगा फल। लोग साइंस में बड़ी मेहनत कर रहे हैं, बड़ी कोशिश कर रहे हैं, उसे चीजें बनाते हैं और फिर हम उनका क्रेडिट ये कह के ले लें कि 1400 साल पहले कुरान ने बता दिया था या रसूलुल्लाह ने बता दिया था। ये जुल्म होगा, ये नहीं करना चाहिए, उसको ड्यू क्रेडिट देना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल सही बात है कि जो जिस चीज पे मेहनत कर रहा है अल्लाह ताला उसे सिला भी देने वाला है, उसे अजर भी देने वाला है, उसे इज्जत भी देने वाला है, इसमें कोई शक नहीं है। और आपके इस बात से जो है मैं बिल्कुल इत्तेफाक रखती हूँ कि ऐसा है कि बहुत सारी चीजें जो है वो पहले जो तफासीर में बयान नहीं हुई वो आज मौजूदा दौर में बयान हो रही है। बेशक कुरान मौजज़ा है और कुरान की हर हर आयत के 100-100 तर्जुमे हो सकते हैं, मतलब उसकी कोई लिमिट नहीं है। वो क्योंकि कलाम इलाही है, वो क्योंकि आसमानी किताब है, तो उसमें बेतहाशा राज है। इसीलिए परवरदिगार आलम सूरह जाशिया में इरशाद फरमाता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आयत नंबर 13 का तर्जुमा मैं आपकी समातों को हदिया कर रही हूँ कि आसमानों और जमीनों में जो कुछ है हमने उसको तुम्हारे लिए मुसख्खर कर दिया और बेशक इसमें जानने वालों के लिए, गौर व फिक्र करने वालों के लिए निशानियां मौजूद हैं। तो इस आयत में परवरदिगार आलम ने हमें बताया कि जब से कायनात बनी निशानियां तो जब से मौजूद हैं, जो एक्सप्लोर करेगा वही उनको जान पाएगा, जो गौर व फिक्र करेगा, जो तदब्बुर करेगा वही परवरदिगार आलम की इन निशानियों से फायदा भी हासिल कर सकेगा। तो मैं बिल्कुल आपकी इस बात से जो है वो इत्तेफाक रखती हूँ। और मेरा एक छोटा सा सवाल ये है कि इंसान के माजी और हाल और मुस्तकबिल पुरानी तालीमात से किस तरह हम जो है माजी में, हाल में और मुस्तकबिल में फैजियाब हो सकते हैं, क्योंकि कुरान की तो तालीमात बेतहाशा हैं। आप किसी भी मकतबे फिक्र के आलिम को या तालिब उनको देखें तो हर एक की रिसर्च मुनफरिद होगी, लेकिन कुछ ना कुछ उसमें ऐसा होगा पॉइंट कि हम कुरान मजीद से उससे फैज हासिल कर सकते हैं, कुरान मजीद की तालीमात से। तो इस पे आप अगर कोई एग्जांपल दें कि माजी में ऐसा कुछ हुआ हो या हाल में ऐसा कुछ हुआ हो या मुस्तकबिल में ऐसा हो सकता है। देखिए बहुत अच्छा सवाल है आपका। कुरान मजीद हमें किसने बताया, मसलन हम तक किस तरह पहुंचा है, वो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात। हम खुद हम पे नाजिल नहीं हुआ, जिब्रील अलैहिस्सलाम हम पर नहीं आए। तो हमारे लिए कुरान मजीद हो या नबी की हदीस हो, बोथ आर द वर्ड्स ऑफ माउथ ऑफ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तो उन्हीं से लिया है। ठीक, जो नबी होता है नबी वो है खबर देने वाला, यानी तर्जुमा ही उसका बुनियादी तौर पे नब्बा कहते हैं, नब्बा इल अजीम कुरान मजीद में भी लफ्ज इस्तेमाल हुआ और वैसे भी अरबी में भी हम जानते हैं ये नब्बा कहते हैं खबर को। और नबी जो शख्स खबर दे, खबर होती अननोन है, जो नोन हो वो खबर नहीं हुआ करती। मसलन मैं आपको अगर ये बताऊं
कि देयर इज अ कंट्री नेम जर्मनी, तो आप मुझे देखती रहेंगी थोड़ी देर और फिर आप मुझसे कहेंगी कि ओके सो, तो मैं कहूंगा नहीं ये खबर है, तो आप कहेंगी ये मुझे पहले से पता था। हाँ अगर मैं आपसे ये कहूं कि देयर इज अ कंट्री ऑन मून, देन इट विल बी अ न्यूज फॉर यू कि ये आपको नहीं पता था, ये एक खबर है, ये गैब है। देखिए नबी होता ही वो है जो गैब की खबरें दे, ठीक हो गया। तो कुरान मजीद में तीनों आपको चीजें मिलेंगी, माजी भी मिलेगा, हाल भी मिलेगा, मुस्तकबिल में मिलेगा। ये जो कुरान कहता है या असातीर अव्वलीन, कुरान कोट करता है जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पुराने किस्से बयान करते थे ना अंबिया के, दीज आर नॉट बेड टाइम स्टोरीज बाय द वे, कम से कम मैं इनको ऐसा नहीं समझता कि जैसे हम एक बच्चे को लोरी देते हैं और उसको हम बताते हैं हजरत मूसा ने यूं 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 किया, वो कहेगा अच्छा अब बहुत अच्छा किया और सो। ये देयर आर लेसंस इन इट, कुरान मजीद ने कहा है ये बिला वजह नहीं हम तुम्हें बताते, देयर आर लेसंस इन इट एंड लेसंस टू बी लर्नड। तो माजी को, लेकिन वो कुफार आगे से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अहमक थे ना, तो वो क्या कहते थे, हाजी असातीरुल अव्वलीन, ये तो पुरानों की कहानी है, ये हमें कहानियां सुनाता है। भाई कहानियां नहीं है, दीज आर लेसंस, देयर आर लेसंस इन इट इफ यू वांट टू लर्न। मसलन छोटी सी मिसाल, आपने कहा मैं आपको मिसालों से बताऊं कि माजी के मुतालिक गवर्नमेंट सिस्टम, गवर्नमेंट कैसे चलनी है, गौर कर। कुरान मजीद हमें बता रहा है एक आयत में बता रहा है, हजरत सुलेमान का वाकया है सूरह नमल, आप उठाइए उसमें देखिए, वो आ रहे हैं और वो कह रहे हैं कि ला अरल हुदहुदा, मैं हुदहुद मुझे नजर नहीं आ रहा। यानी अब इतनी बड़ी कोर्ट ऑफ सुलेमान अलैहिस्सलाम है जिसमें जिन है, इंसान है, जिसमें चिरिंद है, परिंद है, सब है। हुदहुद एक इतना सा परिंदा होता है, इट्स अ फ्यू इंचेस बर्ड, राइट। एक गवर्नमेंट चलाने वाले की अल्लाह मिसाल दे रहा है कि सुलेमान जैसा मुल्क जिसके पास है, वो कोर्ट में बैठ रहे हैं, तो एक छोटे से परिंदा भी अगर वो मिस है ना, तो वो उसको मिस कर रहे हैं, वो कह रहे हैं वेयर इज ही, आई डोंट सी हिम। नाउ कैन यू इमेजिन कि ये होना चाहिए एक गवर्नमेंट के लीडर को, इससे हम ये सबक सीखें, बजाय इसके कि हम इसको कोई कहानी समझें, हुदूद की कहानी, बड़ी अच्छी कहानी थी हुदूद की। अरे भाई कहानी तो हिकायात में बयान होती है, ये हिकायत नहीं, ये वाकयात हैं। कुरान मजीद कोई हमें हिकायतें नहीं सुनाता, हिकायत कहते हैं फैब्रिकेटेड स्टोरी को। लेकिन देखें हिकायत क्या होती है, इसकी मैं एग्जांपल भी देता चलूं ताकि बात जरा खुल जाए। मुझे नहीं मालूम कितना वक्त है हमारे पास, नहीं वक्त है, वक्त है, वक्त। अच्छा तो देखें हिकायत है, जैसे एक हिकायत है कि एक मर्तबा जब हजरत इब्राहिम को आग में डाला गया, तो गिद्ध जो होते हैं ये वुल्चर्स, ये उनमें से एक वुल्चर जो था वो उस तरफ गया और उसने देखा कि हजरत इब्राहिम को आग में डाला जा रहा है, तो वो भाग गया। नबी ये वक्त की मदद नहीं की, भाग गया, तो आग ने उसकी ये गर्दन जला दी, तो उसकी गर्दन पे बाल नहीं होते। दीज आर हिकायत, कीप इन माइंड, लेकिन इसमें लेसन होते हैं। वो भागा, जब भागा तो दूर से जा रहा था, तो एक हुदूद जो था वो उस तरफ आ रहा था आग की तरफ, तो उसने उसको रोक लिया। उसने कहा कहाँ जा रहे हो, उसने कहा मैं जा रहा हूँ उधर। उन्होंने कहा वहां तो बहुत बड़ी आग लगी हुई है और वहां ना जाओ तुम जल जाओगे, देखो ये देखो मैं जल गया। तो उसने कहा कि नहीं नहीं मैं वो आग बुझाने जा रहा हूँ। तो उसने कहा आग बुझाने जा रहे हो, हंसने लगा। कहने लगा आग बुझाने जा रहे हो, तुम इतने से तो हो, मैं इतना बड़ा हूं तुमसे, और देखो मेरी ये गर्दन जल गई, वो तो इंसानों से भी नहीं बुझेगी, तुम इतने छोटे से हो, तुम कैसे बुझाओगे आग। तो कहने लगा ये पानी चोंच में डाल दूंगा। तो मजीद हसन लगा, कहने लगा इतने से तुम हो, इतनी सी तुम्हारी चोंच है और इसमें इतना सा पानी है, क्या बात कर रहे हो। उसने कहा नहीं बेवकूफ मैं नहीं हूं, आप हैं, इसलिए कि क़यामत के दिन मैं कहूंगा खुदा से कि जितना तूने मुझे बनाया था, जितनी मेरी बिसात थी उतनी मैंने कोशिश की। यह है हिकायत। अब इसको कोई सच ना समझे, लेकिन इसमें लेसन मिलेगा। कुरान हिकायत नहीं है, कुरान एक्चुअल वाकयात है। यानी ये वाकई हुआ कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम बैठे और उन्होंने फरमाया भाई मुझे नजर नहीं आ रहा हुदूद। तो एक गवर्नमेंट चलाने वाले शख्स को ऐसा होना चाहिए, छोटी से छोटी चीज पर उसकी नजर होनी चाहिए, वो इतना विजिलेंट होना चाहिए कि उसको अपने कोर्ट में एक छोटे से परिंदे को मिस होना भी उसको पता लगे कि ये बंदा, ये परिंदा मिस हो गया। यानी उसकी नजर इतनी अमीर, इतनी गहरी, इतनी डेप्थ में होनी चाहिए कि छोटे छोटे मामला भी उसकी नजर से मख्फी ना हो। तो इस तरह हमें माजी के किस्सों से अपने लिए कुछ चीजें सीखने को मिलती हैं। जैसे हजरत मूसा के किस्से आप उठाइए, हजरत यूनुस के किस्से आप उठाइए, हजरत नूह के किस्से आप उठाइए,
इससे हमें सब्र, देखें सब्र इस्तकामत हजरत नूह से सीखेंगे हम। 950 साल कुरान कह रहा है कि वो हिदायत देते रहे, 950 बेगम तक नहीं मानी, बेटा तक नहीं माना, कमाल है, कितना सब्र होगा उस शख्स में, मैं तो हैरान होता हूँ। सलाम है मेरा, सलाम उन अलैहि, कि क्या बात है कि 950 साल वो अपने कौम को हिदायत देते रहे, बेटा और बीवी तक नहीं माने, और 80 लोग लेकर वो कश्ती में चल पड़े। देखिए कितना सब्र होगा इसमें उनमें। हजरत यूब से हम सीखते हैं, हजरत यूसुफ, उन्हें कितना हुस्न खुदा ने दिया कि पूरी मेरातुल जो जो भी खवातीन थी वो कैसे उनके ऊपर मरती थी, लेकिन कैसे उन्होंने अपनी चैस्टिटी को बरकरार रखा। तो हम जैसे लोग जो आम लोग हैं, क्या वो चैस्टिटी बरकरार क्यों नहीं रख सकते, क्यों अपने दामन को साफ नहीं रख सकते। इस तरह आप लेसन्स माजी से, कुरान मजीद का कोई किस्सा ऐसा नहीं जिसको आप हंस के टाल दें, कोई किस्सा ऐसा नहीं है जिसको आप बेड टाइम स्टोरी समझें, उसमें हजारों लेसन है, आप हर लेसन से बहुत सारे मामलात अपने हल कर सकते। फिर आइए हाल की तरफ, देखिए कुरान मजीद की ब्यूटी क्या है। 1400 बरस पहले आया था, उस वक्त के लोगों के मसाइल का हल मौजूद था, 1400 बरस बाद मैं यहां बैठा हूं, मेरे मसाइल का हल भी मौजूद है, और 1400 बरस बाद भी उन लोगों के मसाइल का हल भी मौजूद होगा। सवाल यह है, ये जुमला तो बहुत खूबसूरत है, मजलिसों में भी हम अक्सर सुनते हैं, सवाल ये कैसे मुमकिन है, ये हाउ इज दैट पॉसिबल, थिंग्स चेंज्ड, नीड्स चेंज्ड, रिक्वायरमेंट्स चेंज्ड, एनवायरमेंट चेंज्ड, हाउ कम अ बुक इज स्टिल वैलिड। देखें दुनिया में जितनी किताबें 1400 साल पहले लिखी गई थी वो आज इनवैलिड है, और आज के जमाने में जो लिखी जा रही है वो 1400 साल बाद इनवैलिड होंगी। कैसे पॉसिबल है कि ये किताब आज भी वैलिड रही? उसकी वजह यह है जो मुझे नजर आती है, मेरी कम इल्मी है, बारह लोग अपना अपना नजरिया रखते हैं, मैंने जितना पढ़ा है, मेरी नजर में कुरान मजीद में डिटेल्स नहीं है, प्रिंसिपल्स हैं। प्रिंसिपल्स कभी इनवैलिड नहीं हो सकता, डिटेल हो सकती है। कुरान मजीद यह सिखाता है कि आपने गवर्नमेंट के उसूल देता है, इंसानियत के उसूल देता है, चैरिटी के उसूल देता है, तरीके नहीं बताता, तरीके आप अपने हिसाब से देख लें, अपने वाक्य अपने हालात के मुताबिक आप तरीका तय कर लें। गवर्नमेंट चुननी कैसे है ये नहीं बताता, हाउ टू इलेक्ट अ पर्सन ये नहीं बताता, ये जरूर बताता है कि जो इलेक्ट हो जाए उसे करना क्या है। तो देखिए वो कभी इनवैलिड नहीं हो सकता, वो कभी इनवैलिड नहीं हो सकता। कुरान मजीद प्रिंसिपल्स दे गया है, वो प्रिंसिपल्स ज्यादातर इबादात से मुतल्लिक हैं और मुआमलात से मुतल्लिक हैं, तो जाहिर सी बात है इबादात और मामला तो कभी नहीं बदलेंगे। आज से 1400 साल पहले भी नमाज थी, आज भी नमाज है, 1400 साल बाद भी नमाज रहेगी, रोजे भी रहेंगे, हज भी रहेगा, जकात भी रहेगी, जिहाद भी रहेगा। अब आगे बढ़िए, मामलात हैं, 1400 साल पहले भी झूठ बोलना बुरी बात थी, उससे 1400 साल पहले बोलना भी बुरी बात थी, आज भी बुरी बात है और 1400 साल बाद भी बुरी बात होगी। तो मामलात और अखलाकियात कभी नहीं बदलते, वो वैसे ही रहते हैं, वो वक्त और हालात के मुताबिक से। ये ऐसा कभी नहीं कोई जमाना आया इंसानियत पे कि झूठ अच्छी बात हो गई हो, सच बुरी बात हो गई, चोरी करना मुनासिब हो गया हो और ईमानदारी को लोग ताना देने लगे, ऐसा नहीं होता। लेकिन तो इसीलिए कुरान मजीद वैलिड रहता है हाल में, और कुरान मजीद की बहुत सारी आयात की इंटरप्रिटेशन जो आज हम कर सकते हैं वो 1400 साल पहले नहीं कर सकते थे, या कम से कम अगर की जाती तो उनको समझ में ना आती। लेकिन आज आप देखें कि बहुत सारी चीजें जो हमें समझ में आ रही हैं, मेटल हमें समझ में आ रहा है। कुरान मजीद में देखें ज़िलकरनैन के वाक़यात में कैसे उन्होंने स्टील बनाया, स्टील उस जमाने में नहीं बनता था लेकिन आज बना सकते हैं। इसी तरह और बहुत सारी चीजें, मसलन बहुत ज्यादा कॉस्मोलॉजी पर गुफ्तगु है कुरान मजीद ने की, सॉरी एस्ट्रोफिजिक्स पर गुफ्तगु है कुरान मजीद। ये जो सिराज का लफ्ज सूरज के लिए इस्तेमाल होता है, मुनीर का लफ्ज होता है चांद के लिए, क्यों? दोनों ही रोशनी, अगर दोनों बराबर के, मैं कहने ये चाह रहा हूं, सूरज की रोशनी अपनी है, जाती है, ओन्ड है, चांद की अपनी नहीं है। चांद इज जस्ट इट्स अ टेलेस्ट्रियल बॉडी, इट हैज नो लाइट, इट रिफ्लेक्ट्स लाइट। देखिए कुरान ने दो लफ्ज इस्तेमाल किए, कभी ऐसा नहीं हुआ कि कुरान ने एक ही लफ्ज सूरज के लिए इस्तेमाल किया और वही लफ्ज चांद के लिए इस्तेमाल किया। आज हम बैठे हुए हम चीज को समझ सकते हैं कि ओहो ये जो कुरान मजीद ने दो लफ्ज इस्तेमाल किए ना, इनके मानी। और देखे मुनीर ये जो लफ्ज इस्तेमाल है ना, ये है ही वो जो रिफ्लेक्टेड लाइट, वो उस जमाने में शायद इसका वो ट्रांसलेशन मुमकिन नहीं था, आज मुमकिन है। तो
तो कुरान हाल से भी जुड़ा हुआ है, आज तक जुड़ा हुआ है, आगे का मुझे नहीं मालूम लेकिन आज तक जुड़ा हुआ है और अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह मेरा बिलीव है कि आगे भी जुड़ा रहेगा। जहां तक बात है मुस्तकबिल की, तो नबी कहते ही उसको है जो खबर दे, और खबर होती ही मुस्तकबिल की है या गैब की है, या माजी की होगी जो हमें नहीं पता होगा या मुस्तकबिल की होगी। अब मुस्तकबिल की जो खबर होगी वो प्रेडिक्शन होगी या प्रोफेसी होगी, जिसे आप इंग्लिश में कहते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी कुरान में हमें एक ही प्रोफेसी दी है सही मानों। ज्यादातर प्रोफेसीज तो लाइफ हियर आफ्टर की, ठीक है ना, कि ये नहीं करोगे तो ये होगा, ये नहीं करोगे तो वो होगा। लेकिन एक चीज है कि कुरान मजीद ने कहा है कि ये इस्लाम सारे अदियान पर गालिब है। अब अभी तक हम इसका इंतजार कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम मौजूद हैं और जीसस क्राइस्ट भी मौजूद है, जीसस भी मौजूद है, तो जाहिर सी बात है इंशाल्लाह हमारा यकीदा है कि वो आएंगे और फिर इस तरह जुल्म जोर से इस दुनिया को खाली करेंगे। अदल सिद्क अदल वो कहते हैं किस्तम व अदला, मुलियत जुल्म व जोर है वो एक बड़ी मशहूर रिवायत है कि ऐसे वो भर देंगे इस जमीन को अदल और इंसाफ से जैसे ये जुल्म जोर से भरी हुई है। सो मुस्तकबिल की खबर भी है। एक और खबर कुरान मजीद ने वही दी है लेकिन वो वही पूरी हो गई, वो ये था कि कुरान मजीद ने ये आप सूरह रूम का आगाज पढ़े तो उसमें यह था कि 7 साल में वह यह था कि रूम पर फारिस की फतह हो गई थी, फारिस काफरीन थे और रूम जो था ये अहले किताब थे, तो ये कुफारे मक्का बड़े खुश हुए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर था तो बड़े खुश हुए और उन्होंने कहा वाह वाह देखो अगर अल्लाह सच होता तो ये हमारे काफिर जो है ये इनको हरा ना देते। तो कुरान मजीद ने प्रेडिक्शन की 7 साल में ये वापस आ जाएगा और वही हुआ, एग्जैक्टली ये हुआ कि 7 साल में फारिस को शिकस्त हुई और बलादे रूम जो वो जीत गए। मैं ये नहीं कह रहा वो हक्कानियत उनकी सब, कुरान की एक प्रेडिक्शन थी वो सही साबित हुई। इसी तरह कुरान मजीद ने कहा था कि वो जो बड़ी मशहूर आयत है ना कि यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफवाजा, तो देखें ये आयत आई थी और फिर उसको लोगों ने देखा कि कैसे फतेह मक्का के बाद लोग जौक दर जौक इस्लाम में दाखिल हुए। तो जहां तक बात है मुस्तकबिल की खबरों की, तो जाहिर सी बात कुरान मजीद हमें लाइफ हियर आफ्टर के बारे में बताता है, जो साइंस नहीं हमें बता सकती वो हमारा मुस्तकबिल है, उसी की तरफ हमें तवज्जो रखनी चाहिए, वही हमारा फोकस होना चाहिए। क्योंकि फौजल, ये जो फौजल अजीम जो कुरान मजीद ने कहा सबसे बड़ी कामयाबी वो ये है कि आखिरत में इंसान कामयाब हो जाए और वो है मुस्तकबिल हमारा। तो हमें उसकी तरफ तो बहुत ही कुरान मजीद ने तवज्जो दी है कि आखिरत को कैसे ठीक हम कर सकते हैं इस दुनिया में रहते हुए। तो मैं ये समझता हूँ कि हर किस्म की गुफ्तगू कुरान मजीद ने हर जमाने के हिसाब से की। I hope that I answered the question. बहुत शुक्रिया, बिल्कुल। और इस बात पर तो अकल हैरान रह जाएगी जो आपने आज पॉइंट जो पेश किया है कि इस्लाम ने हमें प्रिंसिपल्स दिए हैं, बिल्कुल लेजिट इनफ। और मैं आपकी बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने अपने मसरूफ टाइम में से हमें टाइम दिया और इतनी इल्मी गुफ्तगू हमसे की। एक बिल्कुल ही डिफरेंट पर्सपेक्टिव से आज हमें इस्लाम और साइंस का जो आपने पहलू समझाया हमारे ऑडियंस को, हमारे देखने वालों को, मैं हैदर टीवी की जानिब से आपकी बहुत मशहूर हूँ। और इंशाल्लाह मैं आपसे गुजारिश करूंगी कि आप आगे आने वाले एपिसोड्स में भी हमारे लिए टाइम निकालें, हमारे व्यूअर्स के लिए टाइम निकालें और अपना बहुत ख्याल रखें। और मैं आपसे गुजारिश करूंगी कि बस इस प्रोग्राम के बाकायदा इस एपिसोड के इख्तिताम के लिए आप दुआए सलामती इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की तिलावत फरमाएं। बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मदद किया दोबारा, आपके नाज़रीन को भी और आपको भी। मेरी तरफ से आपकी नेक तमन्नाएं और आप लोग ऐसे ही इस मामला को जारी रखें, मेरी दुआ आपके लिए। दुआ इमाम ज़माना की आपने दरख्वास्त की जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्म कुल्ली वलीकल हुज्जत इब्न अल हसन सलावातुक अलैहि व अला आलिही फी हाज़िहिस सा व फी कुल्ली सा वलीयन व हाफिज़ा क़ायदन व नासिरा दलीलन व ईना حتى تسكنه أرضك توعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.